नमस्कार, मैं ऋचा भाटिया आप सभी का स्वागत करती हूँ आरोग्य में। दोस्तों, मौजूदा समय तेज़ी का है। लोगों को उपचार में भी आजकल तत्काल आराम चाहिए। तभी तो बीमार पड़ते ही लोग एकदम आधुनिक औषधि विज्ञान यानी कि एलोपैथी की तरफ भागते हैं और इसी कारण से दूसरी वैकल्पिक चिकित्सा के लिए उनके मन में विचार तक नहीं आते हैं। जबकि आयुर्वेद वो चिकित्सा पद्धति है जो भारत में बरसों से रोगियों को सिर्फ आराम नहीं बल्कि संपूर्ण उपचार देती आई है और आज भी इसके चमत्कार देखने को मिल जाते हैं। जहां दूसरी चिकित्सा पद्धतियां फेल हो जाती हैं, वहीं आयुर्वेद अपना चमत्कार दिखाती है। तो आइए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं और स्वागत करते हैं हरिद्वार कनखल के जाने माने वैद्य दीपक कुमार जी का। वैद्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आरोग्य में। और आइए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं आपके ही एक पेशेंट के साथ जो आपके पास आए और आज मुस्कुरा के हमें बता रहे हैं कि किस तरह से वो आज बिल्कुल हेल्दी हैं। मेरा नाम भूदेव सिंह है। मैं चांदपुर के रहने वाले हैं। मेरे पिताजी का नाम श्री हरि सिंह जी है। उनको हिचकी की प्रॉब्लम थी लगभग 15 साल के आसपास से। काफ़ी दिक्कत रहती थी, इनको डकार आती थी, हिचकी आती थी। तो कई जगह से इलाज कराया लेकिन उनको आराम नहीं मिला। फिर मुझे टीवी में देखने के बाद वैद्य जी का पता चला, तो मैं फिर यहाँ हरिद्वार में इनके एड्रेस पे आया और उनके लिए दवाई ली। दवाई खाई, लगभग 15-20 दिन खाई। फिर उनको धीरे धीरे थोड़ा आराम मिलना चालू हो गया। फिर मैं दोबारा दवाई लेके गया, फिर उनको काफ़ी आराम मिला और अभी 1-1.5 महीने से इलाज चल रहा है, तो उनको अभी काफ़ी आराम है। उनको लगभग 80% उनको समस्या का समाधान हो गया है ना। अभी भी इलाज चल रहा है, मैं दवाई लेने के लिए आया हुआ था। और मैं डॉक्टर साहब का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ, क्योंकि इतनी पुरानी समस्या को इन्होंने दूर कर दिया। चांदपुर से भूदेव सिंह जी, और इनके पिताजी को हिचकी की बहुत ज़्यादा दिक्कत थी। तो ये दिक्कत क्यों आती है? हिचकी की जो दिक्कत होती है, ये ज़्यादा इतनी परेशानी क्यों बन जाती है किसी के लिए कि उन्हें कहीं ना कहीं दवाइयों के लिए रुख करना पड़ता है? और क्या आपने इनको दवाइयाँ दी? ऋचा जी, जब हमारा खाना पीना बहुत गड़बड़ हो जाए या पाक स्थली में गर्मी हो जाए, कभी कभी हम लाल मिर्च, बैंगन, गुड़, खटाई, तले पदार्थ बहुत ज़्यादा मात्रा में ले लें, या हमको पेशाब में या लैट्रिन में खींच हो जाए या हम ना कर पा रहे हों, बहुत ज़्यादा बासी खाना, बहुत ज़्यादा भारी खाना या बहुत ठंडा पानी पीना, बर्फ़ का पानी पीना या बर्फ़ का पिघला हुआ पानी पीना, तब हमको यह दिक्कत आ जाती है। और हिचकी एक ऐसी छोटी सी बीमारी है जो आदमी को बुरी तरह तोड़ देती है और आदमी इतना परेशान हो जाता है कि ना वो उठने का, बैठने का, सोने का, खाने का, हर तरह से लाचार हो जाता है और उसकी पेट की मसल्स तक खींचने लगती है और पेट में दर्द तक होने लगता है। और इसमें आदमी कितना परेशान हो सकता है ये तो वही जानता है जो इससे पीड़ित हो। इसके लिए इतना ही कहूँगा, समल मूत्र छींक रोध हो, मर्म स्थल आघात। मर्म स्थल उसको कहते हैं जहाँ चोट लगने से मृत्यु तक होने के चांस रहते हैं। समल मूत्र छींक रोध हो, मर्म स्थल आघात, दूषित प्राण उदान से सिरा स्रोत रुक जात, शीतल गरिष्ठ बासी विषम। बासी यानी कि ताज़ा ना हो, सुबह का 1 दिन पुराना हो। रुक्ष असन पहचान, बर्फ व हिम जल पान से कर हिक्कोद्भव ज्ञान। इन चीज़ों के कारण हमको हिचकी यानी कि हिक्का लग जाती है। और इसमें यदि हम कुछ चीज़ें हैं जो इसका सेवन करें, ठंडा दूध सेवन करें तो बहुत लाभ मिलता है, या मुंह में मिश्री डाल के चूसते रहें या चीनी डाल के चूसते रहें तब भी लाभ मिलता है। और एक मोरपंखी की भस्म इसमें अचूक कार्य करती है। मोरपंखी का नीले वाला हिस्सा लें और उसको जला लें और उसको शहद के साथ चाट लें तो एकदम से हिचकी में लाभ मिलता है। लेकिन अब मोरपंख बहुत कम हो गए, प्रचुर मात्रा में नहीं मिलते। 1-2 लोगों के लिए अगर सेवन करवाना हो तो ठीक है, लेकिन यदि पेशेंट ज़्यादा हो तो इतना हम तो बोल देते हैं कि आप इसको देख लो। और इसकी जगह
यदि नारियल जटा की भस्म का भी हम सेवन करें तो बहुत लाभ मिलता है। नारियल पानी इसमें हम सेवन करें तो एकदम से शांति मिलती है। आयुर्वेद का एक बहुत अच्छा चूर्ण है अविपत्तिकर चूर्ण। यदि हम इसकी आधी आधी चम्मच दिन में 2-3 बार पानी से सेवन करें तब भी हमको बहुत लाभ मिलता है। लेकिन जब यह छोटे छोटे प्रयोग काम ना करें तब हमको स्वर्ण योग का प्रयोग करना पड़ता है। एक आयुर्वेद का बहुत प्रसिद्ध रस रसायन है सूत शेखर रस। सूत शेखर 2 हैं, एक लघु और एक स्वर्ण वाला वृहत। सूत शेखर स्वर्ण युक्त पुष्पाशव संप्राप्त, पुष्पाशव यानी कि शहद, नारिकेल कच भस्म से, नारिकेल कच यानी कि नारियल के छिलकों की भस्म, उसके बाल की भस्म, सूत शेखर स्वर्ण युक्त पुष्पाशव संप्राप्त, नारिकेल कच भस्म से हिचकी रोग समाप्त। मैंने इनको स्वर्ण सूत शेखर और नारियल के जटा की भस्म शहद के साथ सेवन कराई और भगवान के आशीर्वाद से इनको बहुत लाभ मिला। 1-2 प्रयोग और भी हैं, जैसे कोई आदमी कोई हिचकी से ग्रसित है और सूत शेखर स्वर्ण युक्त ना उसको यूज़ कर सके तो ताम्र भस्म, तांबे की भस्म अच्छी कंपनी की हो क्योंकि ये हैवी मेटल में है। यदि कच्ची रह जाए तो नुकसान करती है। अच्छी कंपनी की भस्म 1 रत्ती यानी कि 125 मिलीग्राम हम इसको नींबू के रस के साथ सेवन करें तब भी बहुत अच्छा लाभ मिलता है। मैंने इनको नारिकेल कच उसकी छिलकों की भस्म और सूत शेखर स्वर्ण युक्त शहद के साथ सेवन कराया और दिन में 2 बार अविपत्तिकर चूर्ण आधी आधी चम्मच पानी के साथ सेवन करने को दी और भगवान के आशीर्वाद से इनको बहुत ज़्यादा लाभ मिला। जो इनको बार बार हिचकियाँ लगती थी वो इनकी बिल्कुल ठीक हो गई। दूसरा, रात को मैंने इनको कहा कि आप प्रतिदिन प्रवाहिक आहार चूर्ण 1 चम्मच दूध या पानी के साथ सेवन करें। पेट में जो खुश्की है, जो मल जमा है वह दूर होगा, पास आउट हुआ और इनको इस रोग से भगवान के आशीर्वाद से मुक्ति मिली। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ शेयर करने के लिए। इसी के साथ कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आइए बात करते हैं उनसे। जी हेलो हेलो जी, कौन बोल रहे हैं? मैं तो राजस्थान नागौर जिले से बोल रहा हूँ मैडम। जी बहुत बहुत स्वागत है। वैद्य जी से क्या पूछना चाहते हैं आप? मैडम मेरे जो धर्मपत्नी है बेबी देवी जी तो उनके क्या वो हाथों में और पैरों में और वो टखनों में वो ज्यादा सूजन रहती है। जी हाँ उनकी सूजन का कारण क्या है भैया? भैया जी नमस्कार। भाई साहब प्रणाम जी। हाँ, कारण तो सर काफी लंबे समय से चल रहा है मामला। तो एक तो हाथों में और जो जॉइंट है ना वहाँ दर्द रहता है, सूजन आ जाती है। कहीं उनको गठिया की शिकायत तो नहीं है? हाँ गठिया की है सर। ये जब शरीर में वात रोग बहुत बढ़ जाए तब इस प्रकार की दिक्कत होती है और यही बिगड़कर गठिया बनती है। इनकी कोष्ठ शुद्धि रहे ये ज़रूरी है क्योंकि जब हमारे पेट में मल सड़ता रहे तब वह पाचक रस हमारे रक्त के साथ मिलकर जॉइंट्स में डिपॉजिट होने लगता है और ये इस प्रकार की दिक्कत करता है। आप इनको दिन में 2 बार शिलाजीत वटी, दशमूल घनवटी और मनोहर बूंद रामफल वटी 2-2 गोली तीनों की दिन में 2 बार प्रयोग कराएं। सूजन के लिए आप इनको पुनर्नवा मंडूर या पंचामृत लोह मंडूर जो आपको उपलब्ध हो जाए उसकी 2-2 गोली साथ में सेवन कराएं। और आयुर्वेद के 2 क्वाथ बहुत अच्छे हैं, एक पुनर्नवादी क्वाथ और दूसरा रासना सप्तक क्वाथ। आप दोनों की 1.5 चम्मच 1 गिलास पानी में लें, उसको उबाल लें, जब चौथाई रह जाए छान के उनको किसी भी समय सेवन कराएं। इनके दर्द में आराम मिलेगा, इनकी सूजन में आराम मिलेगा। अगर लीवर फंक्शन डिसएक्टिवेट हो उसमें भी इनको बहुत लाभ मिलेगा। और मैं आपसे इतना कहूँगा कि दर्द के लिए आप पेन किलर्स का इस्तेमाल ना कराना। जिन चीज़ों को सेवन करने से ये बीमारी बढ़ती है जैसे कि दही, खटाई, अरहर, राजमा, छोले, कढ़ी, पालक इत्यादि, इनसे आप इनको बचाव कर रखें, परहेज रखें।
और मैं इतना कहूँगा कि इनको निश्चित रूप से इस प्रयोग से लाभ मिलेगा। महानारायण तेल की आप हल्के हाथ से मालिश करते रहें, सूजन में और दर्द में इनको निश्चित रूप से मुक्ति मिलेगी। बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। वैद्य जी, जैसे कि हमने आज के इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हिचकी की बात की, तो जब हम छोटे होते थे तो हमारे पेरेंट्स हमेशा यही बोलते थे कि हिचकी अगर बच्चों को आती है तो उससे हाइट बढ़ती है। तो चलो ये तो बात एक अलग हो गई। उसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे सवाल मेरे पास आए हैं कि बच्चे होते हैं तो उनकी हाइट नहीं बढ़ पाती है, तो उसके लिए आपके पास क्या है? क्योंकि इस चीज़ को लेकर पेरेंट्स काफ़ी सारे बहुत परेशान रहते हैं। ऋचा जी, कुछ बातें होती हैं जेनेटिक। यदि माँ बाप का कद छोटा है तो बच्चों के हाइट बढ़ने के चांस कम रहते हैं। दूसरा, कभी कभी हमारा बॉडी ग्रोथ करने का जो हार्मोन्स है वह कम करता है या कम बनता है। उसके लिए हम एक दवा बनाते हैं ग्रोथ प्लस। बच्चे की उम्र के हिसाब से यदि वो 8 साल से कम है तो एक गोली, और यदि 8 साल से ऊपर है तो 2 गोली। दिन में 2 बार 1 चम्मच रसायन प्राश दिन में 2 बार दूध के साथ सेवन कराएं। उसका हाइट बढ़ेगी और उसका शरीर का विकास भी निश्चित रूप से होगा। और हमारी जो ग्रोथ प्लस है ये टोटली प्योर आयुर्वेदिक है, हर्बल है, किसी भी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बहुत से लोग हार्मोनल ट्रीटमेंट देते हैं जिनके हाइट तो बढ़ जाते हैं लेकिन साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। तो हमको ऐसा काम करना चाहिए जिसका कोई दुष्परिणाम ना हो और उसके फ़ायदे हों। तो आप ग्रोथ प्लस और रसायन प्राश इसका सेवन कराएं, निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। इसी के साथ एक कॉलर और जुड़ चुके हैं हमारे साथ, आइए उनसे बात करते हैं। जी हेलो जी कौन बोल रहे हैं? जी डब्लू ठाकुर सर, झारखंड से। बहुत बहुत स्वागत है आपका। वैद्य जी से क्या पूछना चाहते हैं? जी वैद्य जी से हम 2 चीज जानना चाहते हैं। जी एक, हमारा दीदी 2014 में पैर की तालू जरा सा गद्दी लगती थी। जी उसके बाद हमारा नष्ट कड़ापन रहा। काफी दवा इलाज के बाद कोई फायदा नहीं मिला, तो हमारे सामने जमशेदपुर नाम का जगह है सर, वहाँ में एमआरआई हुआ। एमआरआई के बाद ऑपरेशन हुआ। तो ऑपरेशन के बाद हम सभी चीज में ठीक हैं, लेकिन नस का कड़ापन जो है वो तालू तक एकदम अभी भी टाना हुआ रहता है, वो दूर नहीं हो रहा है। तो हमारे वैद्य जी से यही निवेदन है। दीदी की बीच में वो टीवी में कुछ घरेलू इलाज बता रहे थे, वही जानना था। ठीक। और दूसरा हमारी एक बेटी है, उनका एक दाद की बीमारी है जो खुजलाता है, जांग के पास है। काफी हम दवा वगैरह कोई लाभ नहीं मिला। तो जिस दिन हम टीवी देख रहे थे तो वैद्य जी इसी चीज के घरेलू नुस्खा घर में ही करने के लिए बता रहे थे। तो मैं सुना तो जरूर लेकिन नोट नहीं कर पाया, वही चीज जरा और जाननी थी बस। चलो मैं बताता हूँ भैया आपको। आपकी नस में जो कड़ापन है, मैं बहुत सस्ता और बहुत अच्छा प्रयोग आपको बताता हूँ। आप शिलाजीत 1 बूंद दिन में 2 बार दूध के साथ सेवन करें और साथ में महानारायण तेल की मालिश करें हल्के हाथ से। 5-10 मिनट मालिश करने के बाद 1 बाल्टी में गर्म पानी रख लें, जितना गर्म आप टॉलरेट कर सकें, और उसमें थोड़ा सेंधा नमक डाल लें और अपने पैर उसमें डालकर रख लें और 10 मिनट बाद निकाल कर कपड़ा लपेट कर थोड़ा बैठ जाएं। धीरे धीरे आपकी जो नस का कड़ापन है उसमें शांति मिलेगी, आराम लगेगा। और यदि इससे आराम कम लगे तो मैं आपको 2 दवाई बता रहा हूँ। थोड़ी सी एक दवाई महंगी है, अगर कर सकते हो तो बहुत अच्छा, नहीं कर सकते तो उसको छोड़ देना। वृहत वात चिंतामणि 1 ग्राम, एकांगवीर 2 ग्राम, समीर पन्नग 1 ग्राम और प्रवाल पिष्टी 5 ग्राम। इन चारों को मिलाकर के 15 पुड़िया बना लें। 1 पुड़िया प्रतिदिन दिन में किसी भी समय शहद से या दूध से सेवन करें, आपको निश्चित लाभ मिलेगा। दूसरा, शिलाजीत बहुत सस्ती रहेगी, बहुत अच्छी रहेगी, आप इसको प्रयोग कर सकते हैं। नहीं तो शिलाजीत वटी और रामफल वटी, इन दोनों की 2-2 गोली दिन में 2 बार प्रतिदिन पानी या दूध के साथ सेवन करें। मैं उम्मीद करूंगा आपको इस समस्या से निजात मिल जाएगी। दूसरा, आपने बच्चों का बताया, दांत के लिए बहुत ही सस्ता प्रयोग बताता हूं। आप गंधक ले लें, शुद्ध गंधक, गंधक शुद्ध होनी चाहिए, अशुद्ध नहीं। दूसरा,
टंकण यानी कि सुहागा, घर में ही भून लें, सुहागे की भस्म को कहते हैं टंकण। और तीसरा राल, ये पंसारी के यहाँ आपको मिल जाएगी। आप इन तीनों को सम मात्रा में मिला लें और नींबू के रस में इसको घोट करके पेस्ट बना लें। उस पेस्ट को दाद वाले स्थान पे लगाएं। कुछ ही समय में दाद में बहुत लाभ मिलेगा और दाद खत्म हो जाएगा। खाने के लिए मैं इतना कहूँगा, एक तो कोष्ठ शुद्धि रहे, पेट उसका साफ जरूर रहना चाहिए। दूसरा, बच्ची की उम्र के हिसाब से रक्त विकार नाशक, आरोग्य वर्धनी। और तीसरा, गंधक रसायन। आप तीनों की एक एक गोली या दो दो गोली, उम्र 12 साल से ज़्यादा हो तो 2-2 और 12 साल से कम हो तो 1-1। और यदि 4-5 साल से कम हो तो आप खाली गंधक वगैरह लगा लें और गंधक रसायन पीसकर शहद के साथ उसको दे दें, एक गोली को। मैं ये उम्मीद करूँगा आप दोनों की समस्या का समाधान हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। और हमारे सभी एपिसोड्स यूट्यूब पर अवेलेबल हैं। अगर आपने कुछ भी मिस कर दिया है तो यूट्यूब पर आप हमारे सारे एपिसोड्स देख सकते हैं। उसके अलावा हमारे नंबर्स तो हैं ही, आप इन नंबर्स पे जब चाहे तब कॉल कर सकते हैं, जो आपकी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। इन नंबर्स पे कॉल करके आप वैद्य जी से डायरेक्ट बातचीत कर सकते हैं, अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। किसी भी बीमारी से जुड़ा कोई भी सवाल हो, उसका जवाब आपको यहाँ ज़रूर मिलेगा। उसके अलावा वैद्य जी का फेसबुक पेज है, जिसे ज्वाइन करके आप हर रोज़ एक ऐसी टिप पा सकते हैं जिससे आप और आपका परिवार बिल्कुल स्वस्थ रह सकते हैं। तो मिस मत कीजिए, आज ही ज्वाइन कीजिए आदर्श आयुर्वेदिक फार्मेसी का फेसबुक पेज। फिलहाल वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक, आप कहीं जाइएगा नहीं, हम जल्द लौटेंगे।